अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज हम आइडेंटिफाई करेंगे बजरीज में मेल और फीमेल और इनकी एज के बारे में हम बात करेंगे। तो ये हमारे पास है मेल वाला और ये हमारे पास ये मेल वाला है। इसकी पहले आइडेंटिफाई करेंगे मेल है या फीमेल। वो मैं आपको बता दूँ, मुझे तो पता ही है मेल ही है, तो आपको भी बता दूँ। जो इसकी नाक पे है ये पर्पल कलर का, मैं बता देता हूँ आपको। ये देखिए पर्पल कलर की नाक है ये। तो इससे आइडेंटिफाई होता है कि ये मेल है। तो आपको मैं फ़ीमेल आप दिखाता हूँ। हमारे पास है ये है फ़ीमेल। तो इसको मैं बता दूँ कैसे आप देख सकते हैं मेल है फीमेल। देखिए वाइट कलर का नोज़ पे है ये, आमतौर पे इसको वाइट ही होता है ये, देखिए। ठीक है, ये है हमारे पास फ़ीमेल। इसकी एज हम बता देते हैं, ठीक है। आप पहले मेल को लाते हैं। ये हमारे पास मेल, इसकी एज आइडेंटिफाई। देखिए आई पे इस पे वाइट कलर की रिंग दिख रही है आपको। कैमरा पे फोकस करते हैं अभी। वाइट कलर की रिंग, ठीक है। ये जो रिंग है इसी से हमें एज की एज पता चलती है। मतलब अभी ये भट्टा ही है, अभी ये छोटा ही है, एडल्ट नहीं है। तो एडल्ट हो जाएगा, मतलब एडल्ट हो गया है। एज की ऑलमोस्ट 6 to 7 मंथ्स की होगी। तो ये दिखा देता हूँ आपको मैं। अंदर से रिंग है वो। और जो ब्लैक लाइंस है ना, और यहाँ पे हेड आगे नहीं होगी, आगे ये गायब होती जाएगी। मतलब ये यहाँ एक वक्त आएगा जब ये एडल्ट होगा, ये फुल येलो हो जाएगा यहाँ से। ठीक है, इसको थोड़ा बहुत हो गया तो अब आगे भी होने वाला है।